हाँ तो ऑब्वियसली जो गंढ तो फस जाए तो फिर गंढ तो जो फस जाए तो फिर वो आगे पीछे जोड़ के दाना यूसुफ भाई निकाल रहे हैं गुड़ा। पेच आने लगा यूसुफ भाई का। बड़ा ही आला दिन है आज। ब्यूटीफुल डे, ब्यूटीफुल डे। होए होए, अच्छा मोटे मार ए तेरी भैन कैस्पर ओए, ओ कैस्पर ओए पैंदा अगू ओ सप खा ले। यूसुफ भाई उड़ाने लगे। ये कॉन्फिडेंस लेवल चेक करें जरा। कोई भी काट ले किसी की भाई। ये भी है। ऐसे नहीं बिल्कुल बिल्कुल। हाँ कि तू कटिया नहीं जाना। हाँ तो नॉर्मल है। नहीं मोटे मार उड़ा दी इस भाई ने। लग रहा है यूसुफ भाई का पीछा आ गया 9 के साथ। ओए जालमो उठा ले अपना नाहिन उठा ले। ओ बस पाड़ गया गुड्डा। ओए गुड्डा फटिया लट गया दसो यार। ओ बहुत अच्छे यार पाड़ ही देता। एक और छोड़ दिया। सेट है क्या बात है। ले पेज आ गया। सामने रखो, लेफ्ट ले आओ। येलो है गुरदेव भाई का और लाल यूसुफ भाई का। लेफ्ट ले आओ। ले काट लो, ठीक है। यूसुफ भाई आया उत्तों दी डोर और जाता ले। यूसुफ भाई ने काटा देना है। नहीं नाहिन का और यूसुफ भाई का पेज आने लगा। नाहिन पीला और यूसुफ भाई लाल राइट में। नीचे से आए यूसुफ भाई और नाहिन ने ऊपर से आके कनेरी करा दी है और साथ ही पक्का किया है और ऊपर से आके लगाया हुआ है नाहिन ने। नाहिन लेफ्ट आ। पेज लंबा हो गया है, देखिए क्या बनता है। यूसुफ भाई का जाना चाहिए लेकिन नाहिन ने इस टाइम कुछ नहीं कहा है। ओ जानता रहा नाहिन दा। यूसुफ भाई ने काट दिया। गुड पेज यूसुफ भाई। एंड नाहिन गुड पेज। यूसुफ भाई ने 2 काट दिए। एक फाड़ दिया। एक फाड़ दिया। नहीं वो बीच में इंक्लूड नहीं था। एक फाड़ दिया। वो कटा ही है वो भी। एक हाँ तो 3 हो गए ना टोटल। 3 हो गए, ठीक हो गया। यही तो मैं आपको कह रहा हूँ। अच्छा फाड़ के उन्होंने गुड्डा पहले फाड़ा है फिर उसके बाद काटा। हाँ नावे डाल रही हैं। वाह इतनी है कि गुड्डे फटी जा रहे हैं, टेप पे लगाई जा रहे हैं और तलावे डाली जा रहे हैं और पेज हो ही जा रहे हैं। Guys are getting ready. नवीद भाई और यूसुफ भाई इधर खड़े हैं। रेडी खड़े हैं जी रेडी। काफी रेडी है। Another परी उड़ने लगी है। बेहतरीन। Look at the flight. बहुत आला यार।
वाह कहनी अज ही यूसुफ भाई ऊपर आ जाए यूसुफ भाई ने यूसुफ भाई उत्ते ने ते थल्ले उपर ही ने चुक लिया पेचा लंबा होता हुआ यूसुफ भाई ने फोन वाल मारिया ओ जाती रही बहुत अलग गुड पेज यूसुफ भाई गुड पेज वो रेडी हाँ तो ऑब्वियसली कैस्पर ना कर कपड़े गंदे ना कर कैस्पर बाज आ बाज आ फिर अच्छा चल जा खेड जा लो जी मुंडे रेडी ने भाई तुसी रेडी करो अगला ले ओए होए होए वो कमाल हो गई हाँ बहुत ही अखीर दौड़ है गुड्डियां दी यार वेखो क्या बात ना जी पेचा आ गया यूसुफ भाई का और दिलरूप का दिलरूप है पीले नाल ते यूसुफ भाई है किधर गया यूसुफ भाई आ रहे लाल से हैं यूसुफ भाई आए हैं लाल पीले के ऊपर रखने की कोशिश ओह बड़ी लड़ाई हो रही है ओए यूसुफ भाई की कटी गई क्या बात है गुड पेज यूसुफ भाई बहुत आला यार अपना दिलरूप वेरी नाइस यार वेरी गुड ईद भाई ने छड़ी परी Yeah, let's get it on. गुरदेव भाई ने भी छाड़ता है पीला बुलवा इधर आ जाओ लेफ्ट आ जाओ नवीद भाई का और नाहिन का नवीद भाई का जी 2 अक्खल और नवीद भाई का सॉरी लाल और नाहिन ऊपर से आया 2 अक्खल के साथ वो वाई फायर होया फिर आओ जी उत्ते अगे नवीद भाई लाल पिंक नाल 2 अक्खल नाहिन दा पढ़ लो ना ही फिर आओ थल्ले ने नवीद भाई पक्का रख के पक्का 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 उत्तों पाया नवीद नाहिन ने ओ जांदा रहा जी नवीद भाई का गुड पेज नाहिन